हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो ग्लेजरेट प्रिंटर के बारे में है, जिसमें मैंने HP 1606 की नॉइस प्रॉब्लम को सॉल्व करना बताया है फ्रेंड्स। और इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरीके से आप इसके गियर को चेंज कर सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि ज़्यादातर जब हमारा प्रिंटर नॉइस करने लगता है तो उसमें गियर का ही इशू होता है। सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है महेश और आप देख रहे हैं महेश टेक सॉल्यूशन चैनल। देर न करते वीडियो शुरू करते, प्लीज़ वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। सो फ्रेंड्स, गियर को चेंज करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर प्रिंटर के राइट हैंड साइड के कवर को ओपन करना होगा। प्रिंटर को कुछ इस तरीके से फ्रेंड्स रख लीजिएगा। इससे पहले फ्रेंड्स इसके बैक साइड में एक स्क्रू लगा होता है, वो यहाँ पर हमें स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोलना होगा। इस पॉइंट पर स्क्रू एक लगा होता है फ्रेंड्स, वो खोल लीजिएगा। मैंने यहाँ पर खोल रखा है पहले से। और उसके बाद आप माइनस वाला जो स्क्रू ड्राइवर होता है उसकी मदद से इसके कवर को ओपन कर लीजिएगा। प्लास्टिक के कुछ लॉक्स होते हैं फ्रेंड्स, वहीं पर हमें स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसके कवर को ओपन करना है। इस तरीके से फ्रेंड्स खोल लीजिएगा। और कुछ लॉक्स इसके नीचे के लिए भी होते हैं और बैक साइड से, तो मैं खोल रहा हूँ इसके नीचे के साइड से भी खोलना पड़ेगा फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, अब यहाँ पर इसके नीचे के लिए जो लॉक्स हैं वो मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ। एक यहाँ पर लॉक होता है फ्रेंड्स, और इसके बाद फ्रेंड्स आगे इसके दो लॉक और लगे हुए हैं, वो भी हमें खोलना पड़ेंगे। यहाँ पर हैं ये फ्रेंड्स। यहाँ पर लॉक खोलने के बाद फ्रेंड्स आपका कवर ओपन हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर गियर बॉक्स आपके सामने है। प्रिंटर का गियर बॉक्स इसी तरीके का होता है फ्रेंड्स। अब यहाँ पर मैं इसके सारे स्क्रू खोल चुका हूँ, पहले ही आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर इन पॉइंट पर स्क्रू होते हैं फ्रेंड्स, तो ओपन कर लीजिएगा। और इसके बाद मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से इसके बेल्ट ड्राइव गियर को चेंज करना है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने गियर बॉक्स को ओपन कर लिया है और आप देख सकते हैं इसमें सारे गियर किस तरीके से लगे होते हैं। फ्रेंड्स, गियर चेंज करने से पहले आप एक स्क्रीनशॉट या फ़ोटो क्लिक कर लीजिएगा फ्रेंड्स। वैसे तो आप इस वीडियो को देख के ही बेल्ट ड्राइव गियर को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं बेल्ट ड्राइव गियर को निकाल ले रहा हूँ। सो फ्रेंड्स, ये है हमारा बेल्ट ड्राइव गियर और यहाँ पर से ये कट जाता है तो हमारे प्रिंटर में नॉइस आने लगता है। और फ्रेंड्स, मैं आपके सामने यहाँ पर एक नया बेल्ट ड्राइव गियर निकाल रहा हूँ। फ्रेंड्स, ये एक बेल्ट ड्राइव गियर नया है और अगर आपके गियर के साथ में ऊपर का कवर नहीं मिला तो फ्रेंड्स आप पुराने वाले गियर का कवर निकाल कर उस पर नए वाले गियर पे लगा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर निकाल लिया है। मैं न्यू गियर पे इसका कवर लगा दे रहा हूँ, जिससे हमारी बेल्ट जो है वो निकलेगी नहीं, ठीक से लगी रहेगी। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से कुछ लगाना है और इस तरीके से यहाँ पर बेल्ट ड्राइव गियर को लगा देंगे और उसके बाद इस पर बेल्ट चढ़ा देंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा बेल्ट ड्राइव गियर लग चुका है। इसी तरीके से आप लोगों को लगाना है और इसके पास में जो गियर्स लगे हैं वो वापस उसी तरीके से लगा देना है। कुछ बातों को ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, कुछ गियर के ऊपर स्प्रिंग लगा होता है, वो भी लगा होना ज़रूरी है। कभी कभी रिपेयरिंग करते टाइम स्प्रिंग खो जाता है और हमारा प्रिंटर प्रॉब्लम और करने लगता है। सो फ्रेंड्स, प्रिंटर का गियर बॉक्स जब भी खोलें तो कुछ बातों को ज़रूर ध्यान रखें, जिसमें कोई चीज़ भी मिस नहीं होनी चाहिए। सो फ्रेंड्स, हमारा गियर चेंज हो चुका है। अब मैं इसके कवर को वापस लगा के बेल्ट ड्राइव गियर को सेट कर चुका हूं और अब मैं गियर बॉक्स को बंद कर दे रहा हूं। फ्रेंड्स, इस तरीके से सेट कर दीजिएगा और आपके गियर बॉक्स बिल्कुल ठीक तरीके से फिट हो जाना चाहिए, नहीं तो कोई भी गियर आपका ठीक से वर्क नहीं करेगा। एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, गियर के सारे पॉइंट्स बाहर आ जाने चाहिए, नहीं तो आपका गियर जो है वो आवाज़ करेगा। अब मैं यहाँ पर वापस इसके सारे स्क्रू लगा दे रहा हूँ फ्रेंड्स। स्क्रू बिल्कुल ठीक से लगाइएगा फ्रेंड्स। अगर कोई भी स्क्रू ढीला है या मिसिंग होगा तो भी आपके गियर ठीक से वर्क नहीं करेंगे और हमारा प्रिंटर प्रॉब्लम करने लगेगा। सो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर इसके सारे स्क्रू ठीक से टाइट कर दे रहा हूँ। इसके बाद मैं आपको इसका टेस्ट पेज भी प्रिंट करके दिखाऊंगा फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स अगर आपने अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर टेक्निकल वीडियोस आपको इसी तरीके से मिलते रहेंगे, जिसमें मैंने प्रिंटर, लैपटॉप, डेस्कटॉप सारे तरीके की वीडियोस डालता हूँ फ्रेंड्स, जिसमें आपको टेक्निकल सपोर्ट मिलता रहेगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा गियर बॉक्स बंद हो चुका है। अब मैं इसके कवर को वापस लगाऊंगा और आप लोग एक बार ठीक से चेक कर लीजिएगा। पहले तो मैं इसे एक बार पावर ऑन करके देख ले रहा हूँ कि कोई गियर प्रॉब्लम तो नहीं कर रहा है। सो फ्रेंड्स सारे गियर ठीक से वर्क कर रहे हैं। अब इसके कवर को यहाँ पर हम लोगों को वापस बंद करना है और उसके बाद मैं आपको एक टेस्ट पेज प्रिंट करके दिखाऊंगा। सो फ्रेंड्स मैं इसके पावर को निकाल दे रहा हूँ और अब इसके कवर को वापस लगा दे रहा हूँ। फ्रेंड्स कवर लगाने से पहले एक बात का ध्यान रखिएगा, फ्रंट की साइड का कवर पहले लगेगा, उसके बाद आप फोर्स करेंगे बैक साइड को तो ये कवर ठीक से लग जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर इसका जो स्क्रू है वो भी लगा दे रहा हूँ मैं, और उसके बाद एक टेस्ट पेज प्रिंट करके देख लेते हैं। सो फ्रेंड्स यहाँ पर बैक कवर को मैंने ठीक से लगा दिया है। अब इसको पावर देके मैं प्रिंट आउट करके देखता हूँ फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स प्रिंटर को मैं ऑन कर ले रहा हूँ और इसके बाद इसमें एक पेपर लगा के, अगर आपके पास सिस्टम नहीं है प्रेजेंट टाइम में, तो अगर आपको टेस्ट पेज देना तो आप 5 टाइम कवर को ओपन क्लोज करेंगे तो आपका टेस्ट पेज ऑटोमेटिक प्रिंट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स इस तरीके से आपको कवर को 5 टाइम ओपन क्लोज करना है तो आपका प्रिंटर ऑटोमेटिक टेस्ट पेज प्रिंट कर देगा। सो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप लोग गियर को चेंज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।